ग्लासगो में हुई संयुक्त राष्ट्र की 26वीं क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस में मेरठ स्थित कृषि प्रणाली अनुसंधान संस्थान यानी ICAR की रिसर्च को सराहना मिली। यहां विकसित की गई खेती की नई प्रणाली को कार्बन न्यूट्रल के लिए बेहद अहम माना जा रहा है। मेरठ से खास रिपोर्ट। मेरठ के भारतीय कृषि प्रणाली अनुसंधान संस्थान मोदीपुरम की ओर से विकसित की गई इंटीग्रेटेड ऑर्गेनिक फार्मिंग की तकनीक को अब दुनिया भर के किसान अपनाएंगे। जैविक खेती के इस नए तरीके को ग्लासगो में हुए 26वें जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन में भी सराहा गया। संयुक्त राष्ट्र ने कार्बन मुक्त वायुमंडल के लिए खेती के इस तरीके को अहम माना। शिखर सम्मेलन के 90 पेज के कंपेडियम यानी रिसर्च बुक में खेती के इस नए तरीके को प्रमुखता से छापा गया है कि जो विश्व स्तर पर एक कंपेडियम 90 पेज का तैयार हुआ है, उसमें 15 पेज हमारे भारत के हैं और वो जैविक खेती समेकित कृषि प्रणाली के ऊपर हैं और वो केस स्टडी है, एक तरीके की वो सक्सेस स्टोरी है जो कि किसानों के लिए, भारत के ही नहीं विश्व के किसानों के लिए एक उदाहरण के रूप में लिए जा सकते हैं और उनको अडॉप्ट किया जा सकता है। ICAR रिसर्च के डायरेक्टर डॉक्टर आजाद सिंह पवार के अनुसार वैज्ञानिक 2016 से खेती की इस नई प्रणाली पर कार्य कर रहे थे। इसमें किसान को जैविक खेती की सही पद्धति के साथ फसल चक्र, मिट्टी का कार्बन मिट्टी में ही रखने की जानकारी देते हैं। खेती के सभी एस्पेक्ट्स मुर्गी, मछली, मधुमक्खी, केचुए और अनाज उगाना, इनको जोड़कर खेती का नया तरीका बनाया गया है। किसानों ने इस विधि से मसाले, फल, अनाज, गेहूं, चावल, जौ, गन्ना, फल, चाय की खेती की। हर फसल के उत्पादन और गुणवत्ता पर नई विधि से खेती करने पर अंतर दिखा। इससे पहले जैविक खेती और कृषि प्रणाली अलग अलग तरीके से की जा रही थी। हमने इन दोनों को एक साथ किया। उससे अभी जो बात हुई थी कि क्या ये महंगी है, महंगी नहीं है ये, और जो कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन है उसको कम कर रही है और कम करने के साथ साथ जो है उत्पाद जो है उसकी गुणवत्ता में ये सुधार ला रही है। ICAR ने खेती की इस नई प्रणाली को विकसित करने के लिए देश के 16 राज्यों के 178 गांवों में शोध कर पायलट प्रोजेक्ट चलाया। संयुक्त राष्ट्र ने भी इसे प्रमुख मानते हुए ICAR के रिसर्च को जगह दी है। उमेश श्रीवास्तव, न्यूज 18, मेरठ। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही, लेकिन आगे